अस्सलामुअलैकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल सैयदा फैमिली व्लॉग। आई होप कि आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो आज 18वां रोज़ा है और आप सबको रमज़ान का 18वां रोज़ा और रमज़ान करीम बहुत बहुत मुबारक हो। और देखें ना, रमज़ान कितनी जल्दी से गुज़र गया। और बस हमें अल्लाह पाक से यही दुआ करनी चाहिए कि या अल्लाह, हमने जो इस रमज़ान करीम में इबादत की है उसे कबूल कर और हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। तो आज मीठा बनाने से मैंने अपना व्लॉग था वो स्टार्ट किया है। तो यहाँ पर मैंने आज हलवा बनाया है। और मीठा ये है कि मैं रोज़ डेली बनाती हूँ, क्योंकि बच्चे हैं ना, मीठा पसंद करते हैं। तो मुझे रोज़ डेली थोड़ा भी बनाना ही पड़ता है। तो बस यहाँ पर जो मेरा हलवा था वो रेडी हो चुका था। तो मैं सोच रही थी कि आज ब्रेड से कुछ बनाया जाए, तो बस ब्रेड के रोल बनाऊंगी और कैसे बनाऊंगी वो भी मैं आप लोगों के साथ साथ शेयर करूंगी। तो जी, यहाँ पर जो मैंने चिकन बॉईल करने के लिए रखी थी वो अच्छे से बॉईल हो चुकी थी। और मैंने इसमें थोड़े से मटर भी ऐड किए हैं। और इसमें जो मसाले हम डालते हैं वो मैंने इसमें ऐड किए हैं। और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसमें मैंने मायोनीज़ डाली है और थोड़ी सी क्रीम ऐड की है। तो क्रीम से ना इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, क्रीमी क्रीमी आएगा। तो जी, मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और आप लोग देख सकते हैं जो इसका कलर था वो बिल्कुल चेंज हो चुका है। तो जी, मेरा मीठा था वो भी तैयार था। और इसके बाद मुझे रोल बनाने थे, तो मैंने जो ब्रेड ली थी उसके चारों जो साइड्स थे ना वो अच्छे से कटिंग कर लिए थे। और इसके बाद मैं बेलन की मदद से इसको बिल्कुल स्लिम कर लूँगी। तो जो यहाँ पर चिकन का मैंने मसाला बनाया था वो अच्छे से ठंडा हो चुका है। और इसमें मैं अब चीज़ डाल दूँगी। तो मैं चीज़ कुछ इस तरह से ऐड करूँगी। तो बस मैं कहती हूँ कि अल्लाह पाक का हम जितना भी शुक्र अदा कर सकते हैं उतना शुक्र अदा करें। और अल्लाह ताला का रोज़ हर वक्त शुक्र अदा करना लाजमी है, क्योंकि अल्लाह पाक हमें इतनी नेमतों से नवाजता है। तो अल्लाह पाक का शुक्र अदा लाजमी क्या करें। तो अब मैं इस तरह से सारे जो सिलाई से ना उसको बना लूँगी। और फिर मैं उसमें ये बैटर डाल दूँगी और देखें किस तरह से बनता है। और जो साइडों पे ना हम थोड़ा सा पानी लगाते जाएंगे ताकि ये अच्छे से पैक हो जाए। और ये होता है ना कि साइड जो होती है ना उसकी वो लाजमी बंद करना होती है। अगर हम साइडें बंद नहीं करेंगे ना तो उसमें ऑयल चला जाएगा और जो सारा हमारा बैटर है वो बाहर आ जाएगा। तो बस ये चीज़ का थोड़ा सा ख्याल रखना पड़ता है और इसको अच्छे से बंद करना होता है। तो इसी तरह से ये जो सारे मैं रोल बनाऊंगी ना वो इसी तरह से बनेंगे। तो कुछ बच्चों ने स्लाइस को साइडों से कटिंग कर लिए थे और कुछ नहीं किए थे, तो वो मैं करती जा रही थी साथ साथ। तो उम्मीद करूँगी कि आप लोगों को वीडियो पसंद आती होगी, तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक आ जाए।
मैंने तैयार कर लिए थे। और इसी तरह से अब अंडे में डिप करेंगे और ब्रेड क्रम्स लगा देंगे। तो ब्रेड क्रम्स ज़रूरी नहीं आप बाज़ार से ही ख़रीदें। तो ये जो ब्रेड की साइड्स होती हैं वो हम कटिंग करते हैं, उसको मशीन में अच्छी से ब्लेंड कर लें, तो ये जो है ना हमारा ब्रेड क्रम्स तैयार हो जाता है। तो मैं तो ज़्यादातर इसी तरह से करती हूँ ताकि ये वेस्ट ना हो और हमारे काम आ जाए। तो यही सारा सेम प्रोसेस करती जाऊँगी और पहले अंडे में डिप करूँगी और फिर ब्रेड क्रम्स में। और ये है कि सारा काम जो साथ साथ होता जाता है ना वही बेहतर होता है, ताकि हमारा टाइम भी बचे और ये जो काम है वो वक्त पर ही हो जाए। तो जी मेरे जो काम थे वो तकरीबन तकरीबन हो चुके थे। अब जो मुझे काम करना था वो बर्तन वॉश करने थे। और तो यहाँ पर मैंने अपना जो किचन था वो अच्छे से साफ़ कर लिया है। और इसके बाद बस ये है कि जहाँ मैं दूसरा काम करती हूँ वो हिस्सा मैं साफ़ कर लूँगी। और यहाँ पर शाम का वक्त हो चुका है, बस असर की अज़ान होगी। जो मैंने दही बलों के लिए दही बना कर रखा था तो उसमें मैंने फुल्कियाँ ऐड कर दी हैं और इसको मैं दोबारा ठंडा करने के लिए रख दूँगी। और बस ये है कि नमाज़ वगैरह पढ़ेंगे और इसके बाद जो बनाया था उसे फ्राई करेंगे। और फ्राई करने के बाद भी मैं बताऊंगी कि वो कैसे लग रहे थे रोल। तो ज़रूर ज़रूर फुल वीडियो को वॉच कीजिएगा और ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। तो यहाँ पर जो मैंने रोल बनाए थे ये देखें कितने क्रिस्पी बने हैं और बहुत अच्छे लग रहे थे। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि ये देखें बिल्कुल क्रिस्पी है। और मैंने सोचा कि इसी से आप लोगों को चेक कर कर बताती हूँ। तो वाकई में अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह से अच्छे बने थे। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह रोज़े का वक्त हो चुका था और बस यहाँ पर अब रोज़ा इफ़्तार करेंगे और अल्लाह पाक से दुआ करते हैं कि हमारे रोज़ों को, हमारी इबादत को कबूल करे। और जितना मैं कहती हूँ हो सकता है अपने इर्द गिर्द जो लोग हैं ज़रूरतमंद हैं उनकी ज़रूर मदद करें। क्या पता हमारी एक मदद से उनका जो मैं कहती हूँ कि परेशानी है या जो तकलीफ़ें हैं वो दूर हो जाए। तो ज़रूरी नहीं है कि आप मदद करें तो बता कर ही करें। तो मदद अल्लाह पाक वो पसंद करता है कि अगर आप किसी को दें तो इस तरह दें कि दूसरे हाथ को भी ना पता चले। उम्मीद करूँगी कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। मिलूँगी एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना और अपनी फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।